बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। फ्रेंड, आज के इस व्लॉग के अंदर एक ऐसी स्टोरी पे बात करते हैं जिसने तकरीबन दुनिया के दो सबसे बड़े ममालिक जो हैं उनको और उनके शहरियों को हिला कर रख दिया है। और वो दो ममालिक हैं चाइना और हिंदुस्तान। कैसे हिला कर रख दिया है आगे चलेंगे तो आप समझ जाएंगे। अमेरिका के अंदर बहुत सारे जो वर्कर्स हैं, जो काम करने वाले लोग हैं, वो दूसरे ममालिक से जाते हैं। पाकिस्तानी डॉक्टर्स भी, पाकिस्तानी भी बहुत सारे आईटी प्रोफेशनल्स अमेरिका के अंदर काम करते हैं। लेकिन अभी रिसेंटली 19 सितंबर को अमेरिकी सदर ने एक हुक्मनामे पर दस्तखत किए और वो उस हुक्मनामे के बाद स्पेशली चाइना और उससे कहीं ज़्यादा जो हिंदुस्तानी शहरी हैं या हिंदुस्तान के आईटी प्रोफेशनल्स हैं वो सर पकड़ कर बैठे हुए हैं। उनके मुस्तकबिल का होगा क्या? होता कुछ ऐसे है कि सदर ट्रंप एक हुक्मनामे पर साइन करते हैं और H1B वीज़ा, जो कि नॉन इमिग्रेंट वर्क वीज़ा स्पेशली उन लोगों के लिए डिज़ाइन किया गया था जो हाईली स्किल्ड लोग होते हैं, उनके लिए ये वीज़ा की कैटेगरी थी। उसकी फीस चंद $100, $200-300 से बढ़ाकर इंडियन रुपीज़ के अंदर उन्होंने सीधी $1,00,000 कर दी। चंद $100 से $200-300 से बढ़ाते हुए $1,00,000 कर दी। अब इसका इतलाक किस किस इंडस्ट्री पे होगा और हिंदुस्तान इससे कैसे इफेक्ट होता है, जरा इसके ऊपर बात करते हैं। बट नॉट टू फॉरगेट, नरेंद्र मोदी जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर हैं, जब वो लास्ट टाइम अमेरिका गए और आपको याद होगा कि एक बहुत बड़ा लाखों लोगों का मजमा था जिसने उनको वेलकम किया, रिसीव किया। और वहाँ पर आई स्टिल रिमेंबर दैट एक खातून की वीडियो बड़ी वायरल हो रही थी और वो कह रही थी ही इज़ लिविंग गॉड, मोदी इज़ लिविंग गॉड। इंडियन खातून थी और वो इस हद तक उनको भगवान माने बैठी थी वो खातून। तो उस इज्तिमा के अंदर नरेंद्र मोदी ने, जब हिंदुस्तानियों के इज्तिमा से वो खिताब कर रहे थे अमेरिका में, तो वहाँ पर उन्होंने अनाउंस किया था कि अब H1B वीज़ा के लिए आपको अमेरिका से बाहर नहीं जाना पड़ेगा, उसकी रिन्यूअल के लिए वो यहीं पर हो जाया करेगा। और पूरे का पूरा हाल जो है, जो स्टेडियम भरा हुआ था हिंदुस्तानियों से, वहाँ पर तालियों की गूंज थी। आई स्टिल रिमेंबर दोज विजुअल्स। अब कहानी क्या होती है कि अमरीकी सदर, वैसे तो बहुत सारे उनके इस तरह के इकदामात हैं कि वो हिंदुस्तान के साथ जो टिफ या हिंदुस्तान के साथ जो उनका फड्डा है वो ख़त्म होता नज़र ही नहीं आ रहा। दो के बर्थडे के ऊपर एक दूसरे को विशेज़ भी फ़ोन कॉल करके विशेज़ भी पहुंचाई गई एंड एवरीथिंग। लेकिन इकॉनमी का फड्डा जो है हिंदुस्तान और अमेरिका का, वो किसी तरफ लगता हुआ मुझे एटलीस्ट अभी तो दिखाई नहीं दे रहा। सिर्फ मैं आपको क्योंकि इसके ऊपर बात बहुत ज़्यादा हिंदुस्तान के ऊपर हो रही है कि हिंदुस्तान बहुत बुरी तरह इफेक्ट होगा, तो एज अ मैटर ऑफ फैक्ट हिंदुस्तान सबसे ज़्यादा इफेक्ट भी होगा। उसके आगे मैं चलूंगा तो नंबर्स आपके सामने रखूंगा कि कितने हिंदुस्तानी हैं जो इन वीज़ाज़ के ऊपर, H1B वीज़ा के ऊपर अमेरिका में काम करते हैं, तो आप समझ जाएंगे। सबसे पहले वो इंडस्ट्री जिसने दुनिया में रेवोल्यूशन बर्पा किया वो है IT, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, AI, ये सारा जो सेक्टर्स हैं, इन्होंने एक रेवोल्यूशन, एक इनकलाब बर्पा किया पूरी दुनिया के अंदर। इसमें जहां पर ये सारी बड़ी कंपनीज अमेरिका की थी, वहीं पर इनकी लेबर या इनके सीईओज, आप गूगल, इन सब सारी कंपनीज के सीईओज उठाकर देखिए तो आपको आइडिया होगा कि वो 80% सीईओज जो हैं वो हिंदुस्तान के हैं। और उसकी यही वजह थी कि हिंदुस्तानी इतनी बड़ी तादाद में ये H1B वीज़ा लेकर हिंदुस्तान से अमेरिका माइग्रेट कर जाते थे, वहाँ पर काम कर रहे होते थे। और यही वजह है कि फिर ये ग्रो करते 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 आगे इस लेवल तक पहुँच जाते थे। अब इमेजिन कीजिए कि पिछले साल सिर्फ 65 से 85 हज़ार के करीब एप्लीकेशंस जो थी, ये यूजुअली एक साल की होती हैं, H1B वीज़ा की सीट्स होती हैं, मतलब 65 से 85 हज़ार लोग हर साल अमेरिका में जाते थे इस वीज़े के तवस्सुत से। अब 2024 के अंदर, सिर्फ एक साल के नंबर्स मैं आपके सामने रख रहा हूं, 2024 के अंदर 71,219 हिंदुस्तानी इंडियन, सिर्फ 71,219 इंडियंस H1B वीजा लेकर अमेरिका में दाखिल हुए। अब यहां पर एक और सवाल भी पैदा होता है कि पूरी दुनिया H1B वीजा के ऊपर सिर्फ हिंदुस्तान के ऊपर बात कर रही है, बाकी क्या ममालिक इफेक्ट नहीं होंगे? जरूर इफेक्ट होंगे, पाकिस्तान भी हिट होगा इससे, लेकिन बहुत तादाद कम है हमारी। सिर्फ मेरे पास जो लास्ट नंबर्स मिले हैं मुझे रिसर्च से, वो सिर्फ 2022 के मिले हैं और 2022 में हमारे 1107 लोग, 1107 1107 लोग H1B वीजा लेकर अमेरिका में दाखिल हुए थे। यही वजह है कि मैं अब हमें ये खुल खुलाकर मानना चाहिए कि हम पाकिस्तानी IT सेक्टर में हिंदुस्तान से बहुत पीछे थे। इस H1B कैटेगरी में मेडिकल के शोबे को, इंजीनियरिंग के कुछ शोबों को इस्तिस्ना भी दिया गया है। उनके ऊपर ये $1,00,000 की फीस जो है ये लागू एक्सक्यूज मी, ये फीस लागू नहीं होगी। लेकिन मेनली बज़ाहिर ये नजर आता है कि दो ही ममालिक हैं जो दुनिया के अंदर अमेरिका से IT के सेक्टर में compete कर रहे हैं, एक हिंदुस्तान है और एक चाइना है, और इनकी रेस बहुत तेज थी, बहुत तेज थी।
दो कि चाइनीज उतने ज्यादा काम करने अमेरिका नहीं जाते, चाइनीज का नंबर भी बहुत बड़ा है जो H1B वीजाज लेकर अमेरिका में काम कर रहे थे। दे आर ऑल्सो IT गुरुज, IT में उन्होंने भी बहुत तरक्की की चाइना में, लेकिन शायद उनके रोजगार के लिए चाइना के अंदर ही बहुत ज्यादा मौके मुयसर है। लेकिन हिंदुस्तान को इस टाइम के ऊपर इतनी बड़ी मार पड़ी है, इतनी बड़ी मार पड़ी है कि आई कैन नॉट टेल यू। ये वो हिंदुस्तानी है जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स, मिलियंस नहीं, ये जो हर साल 65 से 85 हज़ार अमेरिका में दाखिल होता है और उसमें से 70% 75% हिंदुस्तानी होते हैं। ये तमाम लेबर या हाईली स्किल्ड लेबर या हाईली स्किल्ड पर्सन जो हैं, ये सारे के सारे इकट्ठे करके बिलियंस ऑफ डॉलर्स रेमिटेंसेस की मद में हिंदुस्तान की इकोनॉमी में ऐड करते थे, बिलियंस ऑफ डॉलर। दैट इज वन ऑफ द रीजंस कि हिंदुस्तान के आप ओवरऑल एक्सपोर्ट्स देखते हैं ना जब, तो उसमें IT सेक्टर जो है वो कनेक्शन इतने हैं कि हिंदुस्तानी हिंदुस्तान से उठे अमेरिका जाके बह गया, अमेरिका में बैठकर उसने वहां पर जिस कंपनी में काम कर रहे हो वहीं से ऑर्डर देना है कोई नए सॉफ्टवेयर बनवाने का, तो हिंदुस्तान में किसी दोस्त को किसी कंपनी को दे दिया कि वो पैसा भी सारा वहां से डाइवर्ट होकर हिंदुस्तान भेज दिया। अब अजीब बात यह है कि इतनी बड़ी डेवलपमेंट के बाद हिंदुस्तान की हुकूमत बिल्कुल खामोश बैठी हुई है। वो सिर्फ अभी तक इस सिस्टम को समझ नहीं पा रहे कि हुआ क्या है उनके साथ, एक के बाद एक के बाद एक। और एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ये मोदी जी सारा जो एक्सपोज हुए हैं ना, ये जब से अल्लाह ने करम किया पाकिस्तान के ऊपर, अपना खास करम तो उसका हमेशा ही रहा, लेकिन ये जो रिसेंट करम अल्लाह पाक ने किया है, मे स्टैंड ऑफ वाला पाकिस्तान हिंदुस्तान वाला, जिसमें हिंदुस्तान को बड़ी मार पड़ी। कोई 6-0 कोट करता है, लेकिन मैं तो आज भी 7-0 कोट करूंगा कि 7 जहाज जब पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के मार गिराए और उसके बाद जब पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज हुआ हिंदुस्तान, तो फिर इस तरह के इकदाम उठना स्टार्ट हो गया पूरी दुनिया से कि जनाब हिंदुस्तान हर गुजरते दिन बैकफुट पे जाता जा रहा है। सिर्फ ये चंद कंपनीज जो हैं एक्सक्यूज मी, सिर्फ ये चंद कंपनीज जो हैं मैं ये आपके सामने रखना चाहूंगा, TCS, वाइप्रो, इन्फोसिस, ये भारतीय IT कंपनीज हैं जो अमेरिका भेजती हैं अपना स्टाफ भी और इनके बहुत सारे लोग वहां पर भी काम, ये बहुत बड़ी बिलियन डॉलर्स की कंपनीज हैं ये। अब इसके ऊपर ये कंपनीज जो हैं अपने मुलाजमीन नहीं भेज सकेंगी। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट $1 लाख जहां पर फीस $200-250-300 होती थी, $1 लाख कैसे कोई कंपनी किसी भी वीजे के लिए, एक बंदे के वीजे के लिए $1 लाख कैसे अफोर्ड कर सकती है? अनलेस अनटिल के कोई आप बिलियन डॉलर कंपनी में काम कर रहे हो और आप कोई बहुत ही अहम पोस्ट पे जा रहे हो जहां आपकी अपनी तनख्वाह कोई 5 मिलियन $10 मिलियन लगने जा रही है, तो $1 लाख उनके लिए मैटर नहीं करेगा वहां पे। लेकिन वो इस 70 से 85 हज़ार लोग जो हर साल हिंदुस्तान में से या बाकी दुनिया के ममालिक में से जाते हैं H1B पे अमेरिका में, उनमें से शायद 1% लोग भी ऐसे नहीं होंगे जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स की सैलरी के ऊपर जाएंगे। सो इसमें मेनली इफेक्ट सबसे ज्यादा हिंदुस्तान ही हुआ है। और आगे बढ़ के अगर मैं आपको और बताऊं कि इंडियन IT इंडस्ट्री बॉडी नास्कॉम ने कहा है कि ये कदम बिजनेस मॉडल को हिला कर रख देगा, बिकॉज हिंदुस्तान की इकोनॉमी तो एक्सपोर्ट्स में सबसे बड़ा काम उनका जो ना, एक्सपोर्ट्स में सबसे बड़ा जो सेक्टर था वो IT का सेक्टर था। दो कि उनके और भी सेक्टर बहुत मजबूत हैं, उनकी इकोनॉमी जो है वो बहुत ग्रो कर रही थी, इसीलिए तो राइजिंग इंडिया और इसीलिए तो मोदी बहुत प्राइड लेते थे। लेकिन एट दिस मोमेंट एक दफा ये H1B वीजे ने हिला कर रख दिया है हिंदुस्तान को स्पेशली। बाकी ममालिक में बार बार कह रहा हूँ कि इफेक्ट होंगे, पाकिस्तान भी इफेक्ट होगा, लेकिन हम बहुत कम इफेक्ट होंगे। हमारे हाईली स्किल्ड पर्सन जो हैं, हमारे हाईली स्किल्ड लोग जो हैं वो बहुत कम थे IT सेक्टर में जो जाते थे। 1000-1500 पाकिस्तान का हर साल, मतलब लास्ट फिगर मेरे पास 2022 के निकले 1107 के करीब थे, तो इफेक्ट हम भी होंगे। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट एक बंदा भी आपका रह जाए जिसको वीजा मिलना था, जिसने नेशनलिटी लेनी थी, जिसने वहां पर काम करना था, जिसने कुछ मिलियंस ऑफ डॉलर्स कमा के पाकिस्तान भेज रहे थे, तो वो भी बहुत बड़ा नुकसान है मेरे नजदीक। लेकिन जहां 70 से 80 लाख हजार लोग एक साल के जाए, फिर वो नंबर पूरा आप कैलकुलेट करके लाएं तो पै वक्त जाता है। अब यहाँ पर कहानी कंक्लूड करते हैं इसके ऊपर। मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है, मैं ये जब भी रिसर्च कर रहा था, पढ़ रहा था इस सारा H1B वीजे पे, तो मुझे अपनी यूनिवर्सिटी के दिन याद आ गए। मैं बरतानिया पढ़ता था और ऑब्वियसली हमारे साथ बहुत ज़्यादा इंडियन होते हैं, पाकिस्तानी तो बहुत कम थे, इंडियन बहुत ज़्यादा होते थे। और आहिस्ता आहिस्ता जब दोस्ती हुई, डोम्स में इकट्ठे रहना स्टार्ट किया, किचन में कभी मुलाकात हो जाती, यूनिवर्सिटी जाते हुए एक दूसरे से मुलाकात कभी हो जाती, रास्ते में वॉक करते हुए इकट्ठे जा रहे होते थे डोम से, तो अक्सर उनसे पूछा जा करते थे हम पाकिस्तानी कि यार तुम लोग इतनी बड़ी तादाद में कैसे बरतानिया और अमेरिका की यूनिवर्सिटी में पढ़ते हो? तो आई रिमेंबर दैट कि बहुत सारे लोग ये बताया करते थे कि उनकी गवर्नमेंट स्पॉन्सर करती है उनको। एक तो फिर एक और कॉन्सेप्ट था जो आई स्टिल रिमेंबर दैट, और अब मुझे इस स्टोरी के साथ वो ज्यादा समझ आना स्टार्ट हो गया। वहां पर एक कॉन्सेप्ट था, हम सारे पाकिस्तानी दोस्त जो थे, 90% दोस्त जो थे पढ़ते यूनिवर्सिटियों में एट दैट टाइम, हम लोग डिग्रीज खत्म होने का इंतजार कर रहे होते थे कि यार डिग्री खत्म हो, जान छुट्टे ऐसी करानो, वापस जाइए, हम पाकिस्तान वापस जाए। हम तो वो लोग थे सारे जो 4-4 दफा साल के अंदर पाकिस्तान वापस आते थे, ईद में भी वापस आ गए। इंडियंस जो थे हमारे, जो क्लासमेट, यूनिवर्सिटी मेट, डोम्स मेट होते थे,
वो डिग्री के 4 साल में एक आधी दफ़ा हिंदुस्तान वापस जाते थे, और मास्टर्स वाले तो बिल्कुल ही नहीं जाते थे। जो मास्टर्स कर रहे होते थे 2 साल 1.5 साल वो वहीं पर रहा करते थे, बीच में कोई एक आधा चक्कर लग गया तो लग गया। तो उनका एक प्लान होता था, और वो प्लान सादा सा होता था कि जनाब टारगेट ही एक था, प्लान बी ऑप्शन बी होता ही नहीं था। डिग्री खत्म करनी है, यहाँ पर नौकरी ढूंढ रही है, यहाँ पर नेशनलिटी लेनी है, यहीं पर सेटल होना है। आई रिमेंबर दैट कि बहुत कम लोग, पैट्रिक एक हमारे दोस्त थे, वो अल्लाह गरीब के रहमत करे, वो बाइक एक्सीडेंट में, हिंदुस्तानी थे, बहुत अच्छा लड़का था, हमारे साथ पढ़ता था, जूनियर था, और वो जब हिंदुस्तान वापस चला गया तो आई स्टिल रिमेंबर दैट कि उसका बाइक का फेसबुक के थ्रू ही मुझे पता चला था कि बाइक का एक्सीडेंट हुआ एंड ही पास्ड अवे। बड़ा अच्छा बंदा था। पैट्रिक जैसी बहुत कम मिसालें थी कि जो हिंदुस्तान वापस गई थी, वरना सारे के सारे जितने हिंदुस्तानी हमारे साथ थे, क्लासमेट्स, यूनिवर्सिटी मेट्स, सबके सब बरतानिया में रहे। आज वो कभी फेसबुक या सोशल मीडिया से कोई अपडेट्स उनके कभी कभार मिलते रहते हैं। दो कि मेरी तो पुरानी प्रोफाइल भी अब नहीं खुलती, वो फेसबुक यूनिवर्सिटी के ज़माने वाली, लेकिन अपडेट्स मिलते रहते हैं। वो माशाल्लाह सारे एस्टैब्लिश्ड हैं, ठीक हैं, फैमिलीज भी लेके में, कुछ शादियाँ हो गई, किसी के बच्चे हो गए, एवरीथिंग। बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू हियर इज कि दे डोंट गो बैक इंडिया। वो प्लान करके आते हैं कि जब वो वहाँ से स्टूडेंट लोन उनको मिलता है, हिंदुस्तान की हुकूमत से जो मिलता है, फिर वो प्लान करके बैठे होते हैं कि लो जी अब हम बरतानिया, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, किसी भी यूरोपियन मुल्क पढ़ने जा रहे हैं, तो हमने वहाँ पे सेटल होना है, और हमने वापस भी हिंदुस्तान पैसे भेजने हैं, और फिर वो पैसे अन्नेवा भेजते हैं इंडियंस। द वे दे वर्क एंड द वे दे मेक मनी, वी हैव विटनेस्ड दैट। एनीवेज, ये था H1B की कहानी, और ये है कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनका सरप्राइज पे सरप्राइज हिंदुस्तान को और बाकी दुनिया को कॉन्टिन्यूड है। अपना ख्याल रखिएगा नाज़रीन, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।